नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे सिंपल फार्मेसी स्टडी चैनल में स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे एस्कोरिल सिरप के बारे में, जिसको खांसी को ठीक करने के लिए उपयोग किया जाता है। दोस्तों, इसके उपयोग के बारे में बात करेंगे, कैसे आपको उपयोग करना है, क्या क्या साइड इफेक्ट आते हैं, क्या क्या सावधानी आपको रखनी चाहिए। दोस्तों, माई सेल्फ धर्मेंद्र फार्मासिस्ट, मैं एक रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट हूँ। मैं इस चैनल पे आपको मेडिसिन से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन देता रहता हूँ। तो चलिए बात करते हैं दोस्तों एस्कोरिल सिरप के बारे में। एस्कोरिल, जैसा कि आप लोग जानते हैं, ये मेडिसिन का ब्रांड नेम है और इसको ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल कंपनी बनाती है। ये मार्केट में आपको 98 रुपए की तकरीबन 100 ml की बोतल किसी भी मेडिकल स्टोर से आसानी से मिल जाएगी। दोस्तों, अगर हम बात करें कि जो ये एस्कोरिल सिरप है, इसको बनाने के लिए कौन सी मेडिसिन इसमें डाली गई हैं, तो दोस्तों इसमें एम्ब्रोक्सोल है और दोस्तों इसमें लीवोसल्ब्यूटामॉल है और गुएफेनिसिन। ये मुख्य रूप से 3 मेडिसिन इसमें डाली गई हैं। दोस्तों, जो एम्ब्रोक्सोल होती है, ये म्यूकोलाइटिक एजेंट होता है। दोस्तों, ये क्या करता है, जो हमारा म्यूकस होता है वो क्या करता है, उसको दोस्तों थिन कर देता है, पतला बना देता है और लूज करता है, जिससे वो हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट से आसानी से बाहर निकल जाए। दोस्तों, जो लीवोसल्ब्यूटामॉल है, ये एक ब्रोंकोडायलेटर क्लास की मेडिसिन होती है। ये हमारे जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट की मसल्स होती हैं, उनको ये रिलैक्स कर देती है, जिससे जो सांस लेने में दिक्कत होती है वो सही हो जाती है। दोस्तों, जो तीसरी मेडिसिन है वो गुएफेनिसिन है। गुएफेनिसिन जो होती है, ये एक एक्सपेक्टोरेंट क्लास की मेडिसिन होती है। दोस्तों, जो हमारा म्यूकस होता है, उसकी जो स्टिकनेस होती है, उसको ये कम करती है और उसको रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट से बाहर निकालने में मदद करती है। दोस्तों, अगर हम इस सिरप के उपयोग के बारे में बात करें तो दोस्तों, इसका उपयोग अगर आपके खांसी आ रही है और उसमें मलगम के साथ में खांसी आ रही है, तो आप इस सिरप का उपयोग कर सकते हैं। क्रोनिक ब्रोंकाइटिस में इसका उपयोग किया जाता है। दोस्तों, अस्थमा अगर है, सांस लेने में बहुत ज्यादा दिक्कत हो रही है, या फिर कॉमन कोल्ड है, तो उस केस में भी उपयोग किया जाता है। और दोस्तों, स्टिफी नोज है, अगर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन है, अगर फेफड़ों से संबंधित किसी प्रकार का इन्फेक्शन है, तब भी आप इस सिरप का उपयोग कर सकते हैं। दोस्तों, एलर्जीज, अगर एलर्जी है किसी चीज से, तो भी इसका उपयोग किया जा सकता है। चेस्ट कंजेशन है अगर, तो उस केस में भी इस सिरप का उपयोग किया जाता है और बहुत बढ़िया ये काम करती है। दोस्तों, अगर हम बात करें हाउ टू यूज, कैसे आपको उपयोग करना है, तो दोस्तों इस बोतल को उपयोग करने से पहले आपको बोतल को अच्छी तरीके से शेक हिलाना पड़ेगा। दोस्तों, विद और विदाउट फूड के, मतलब खाना खाने से पहले या फिर खाना खाने के बाद में आप इस सिरप का उपयोग कर सकते हैं। यूजुअली दोस्तों 2 से लेकर 3 बार एक दिन में लेने की सलाह दी जाती है इस सिरप को। दोस्तों, आगे की तरफ हम बढ़ते हैं और बात करते हैं इसके कॉमन साइड इफेक्ट में फ्रेंड्स, जैसे कि ड्राउजनेस है, या फिर डिजनेस, चक्कर आना, या फिर नोजिया, उल्टी लगना, या फिर भूख न लगना। और दोस्तों, आपको इसमें स्किन रैशेस देखने को मिल सकते हैं और स्टमक एक देखने को मिल सकता है। इसके अलावा अगर आपको इसका कोई अनवांटेड इफेक्ट देखने को मिलता है, तो तुरंत आप इस मेडिसिन को लेना बंद करें और अपने डॉक्टर से संपर्क करें, ताकि आपका फर्दर ट्रीटमेंट हो सके। दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं कि सावधानियां आपको क्या क्या रखनी है। तो अगर आपको इसमें जो मेडिसिन डाली गई हैं उससे किसी प्रकार की एलर्जी है, तो इसका इस्तेमाल ना करें। दोस्तों, जो माताएं बच्चे को दूध पिलाती हैं या फिर जो माताएं प्रेग्नेंट हैं, उस केस में भी अपने डॉक्टर से सलाह लेके ही इस दवाई का उपयोग करें। लीवर या फिर किडनी की बीमारी होने पर आप इसका इस्तेमाल ना करें। दोस्तों, हमने जानकारी आपको दी है, आशा यही करते हैं कि वीडियो आपको जरूर से पसंद आया होगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। टेक केयर, बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।